guys, Assalamualaikum. Welcome to Best Groceries. In this video, we will compare between the Vim liquid and Vim long bar, and also the unboxing of Best sponge. Step by step, the clock is ticking, but there's no time for me. गाइस कंपैरिजन स्टार्ट करने से पहले आपको दिखा दें कि ये है बेस्ट स्पंज फॉर किचन, ये हम लेकर आए हुए हैं और ये इसकी भी अनबॉक्सिंग इस वीडियो में होगी क्योंकि बर्तन जब धोते हैं तो उसके लिए स्पंज चाहिए होता है, क्योंकि इसके अंदर भी इसके ऊपर लिक्विड डाल के करते हैं और इसके अंदर तो पानी डाल के फिर उसके ऊपर ऐसे करके फिर बर्तन धोते हैं। मैंने धोए भी हैं। अच्छा, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको हमारा प्लीज गुजारिश है कि हाँ प्लीज़ हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम अपनी ऐसे ही कंपैरिजन, रिव्यूज़ एंड अनबॉक्सिंग्स लाते रहते हैं। सो गाइस कंपैरिजन काफ़ी आसान है, ये दो चीज़ें हैं। कोई भी देख के बता सकता है कि कौन सा इजी आसानी से बर्तन साफ कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर पहले से ही लिक्विड है, बस ये स्पंज के अंदर डाल के आसानी से साफ हो जाता है। लेकिन इसके अंदर आपको पहले किसी बॉक्स में डालो, फिर उसके अंदर फिर ये रखो, फिर पानी डालो, फिर मिक्स करो, फिर उसके बाद स्पंज से ऐसे लगा के बर्तन के साथ लगाओ। बहुत मुश्किल काम है, तो सब साफ पता चल जाता है कि ये बहुत आसानी से बर्तन साफ कर देता है। So guys, this is the premium bright, और ये मिल जाता है आपको 120 का। तो इससे आप आसानी से कर सकती हैं साफ बर्तन। ये सबसे अच्छी क्वालिटी होते हैं। एक सामने कीजिएगा, ये देखिए इसके ऊपर बर्तन आसान से साफ कर सकते हैं। और एक स्पेसिफिकेशन की बात की चाहिए, लाइट वाली तो ये देखिए, तो आप इसे खोल भी लेते हैं। ये इसका क्या करना है, लॉन्ग लास्टिंग। समझ लीजिए, अगर आपने हमारी वीडियोस देखी हैं, समझ लीजिए आपको हमेशा फ़ायदा ही होगा। आपको पता चलेगा बेस्ट चीज़ आप हमेशा खरीदेंगे और आपको पता चलेगा कौन सी चीज़ है, कौन सी चीज़ बुरी है। हम हमेशा सही चीज़ खरीदेंगे और हम स्पॉन्सर हमें कोई नहीं करता और हम आपको कोई भी गलत ओपिनियन नहीं देते। हम आपको हमेशा सही ओपिनियन देते हैं, हम आपको हमेशा सही चीज़ बताते हैं ताकि आप हमेशा सही चीज़ खरीदें और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप मुझे अच्छी चीज़ खरीदें और आप फ़ायदे में रहें।